दोस्तों जगमोहन सिंह पट्टी एडवोकेट यूट्यूब चैनल अच तुहाडे वास्ते एक संविधान दे विच प्रावधान है कि भारत दे विच मानयोग सुप्रीम कोर्ट होएगी, हाई कोर्ट होएगी और होर कई अदालतों का सैटअप होएगा। और अज दा जे इंडियन एक्सप्रेस देखो पेज 10 दे उत्ते ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਦੱਸਿਆ ਗਿਆ ਕਿ ਪੈਂਡੈਂਸੀ ਇਨਕਰੀਜ਼ਿੰਗ ਡਿਊ ਟੂ ਫੀਵਰ ਜੱਜਿਸ ਹੋਪ ਗੌਰਮੈਂਟ ਕਲੀਅਰਸ ਨੇਮਸ। ਸਾਡੇ ਮਾਣਯੋਗ ਚੀਫ ਜਸਟਿਸ ਆਫ ਇੰਡੀਆ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਜੀ ਨੇ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹੀ ਹੈ ਔਰ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦੋ ਮੁੱਖ ਕਾਰਨ ਦਿੱਤੇ ਨੇ ਕਿ ਇੱਕ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਜੱਜਾਂ ਦੀ ਕਮੀ ਬੜੀ ਹੈ ਜਿਸ ਵਜ੍ਹਾ ਕਰਕੇ ਪੈਂਡੈਂਸੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਵਧਦੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਅਤੇ 23 ਜੱਜਾਂ ਦੇ ਨਾਂ ਰਿਕਮੈਂਡ ਕੀਤੇ ਹੋਏ ਨੇ ਵੱਖਰੀਆਂ ਵੱਖਰੀਆਂ ਹਾਈ ਕੋਰਟ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਔਰ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਨੇ ਅਜੇ ਕੱਖ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। ਅਤੇ ਦੂਜੀ ਚੀਜ਼ ਇਹ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦੱਸੀ ਹੈ ਵੀ ਆਰਬੀਟ੍ਰੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਇਹ ਇੱਕ ਲਾਹੇਵੰਦ ਸੌਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਅਡਾਪਟ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਜਾਂ ਹੋਰ ਆਲਟਰਨੇਟਿਵ ਜਿਹੜੀਆਂ ਰੈਮਡੀਜ਼ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਡਾਪਟ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਜਿਵੇਂ ਲੋਕ ਜਿਹੜਾ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਲੋਕ ਅਦਾਲਤ ਹੈ, ਲੋਕ ਸਥਾਈ ਅਦਾਲਤ ਜਾਂ ਹੋਰ ਅਦਾਲਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕਹਿਣ ਦਾ ਭਾਵ ਹੈ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬੜਾ ਕਲੀਅਰ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹੀ ਹੈ ਬਈ ਮੈਂ ਆਈ ਹੈਵ ਬੀਨ ਸਟਰੋਂਗਲੀ ਐਡਵੋਕੇਟਿੰਗ ਫੋਰ ਟ੍ਰਾਂਸਫਾਰਮਿੰਗ ਐਂਡ ਅਪਗ੍ਰੇਡਿੰਗ ਦੀ ਜੁਡੀਸ਼ੀਅਲ ਇਨਫਰਾਸਟ੍ਰਕਚਰ ਇਨ ਇੰਡੀਆ ਐਜ਼ ਵੈਲ ਐਜ਼ ਫਿਲਿੰਗ ਅਪ ਜੁਡੀਸ਼ੀਅਲ ਵੈਕੈਂਸੀਜ਼ ਐਂਡ ਆਰਗੂਮੈਂਟਿੰਗ ਦੀ ਸਟਰੈਂਥ। ਪਹਿਲੀ ਚੀਜ਼ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਕਹੀ ਹੈ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ। ਦੂਜੀ ਚੀਜ਼ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਕਹੀ ਹੈ, ਇਹ ਕਹੀ ਕਿੱਥੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਐਡਰੈਸ ਕੀਤਾ ਹੈ ਇੱਕ ਕਾਨਫਰੰਸ ਨੂੰ, ਆਰਬੀਟ੍ਰੇਟਿੰਗ ਇੰਡੋ ਯੂਕੇ ਕਮਰਸ਼ੀਅਲ ਡਿਸਪਿਊਟਸ ਐਟ ਮੈਨਸਨ ਹਾਊਸ ਲੰਡਨ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਔਰ ਇਹ ਖਬਰ ਛਪੀ ਹੈ ਦਿੱਲੀ ਤੋਂ 5 ਜੁਲਾਈ ਨੂੰ ਔਰ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਕਿਹਾ ਵੀ ਮੈਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਜਦੋਂ ਕਰਦਾ ਰਿਹਾ ਵਕਾਲਤ ਕਰਦਾ ਰਿਹਾ ਉਦੋਂ ਵੀ ਮੈਂ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਸਟਰੋਂਗ ਜਿਹੜਾ ਦਾਅਵੇਦਾਰ ਰਿਹਾ, ਐਡਵੋਕੇਟ ਰਿਹਾ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦਾ, ਤਾਂ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਹੁੰਦੀ ਰਹੇ ਔਰ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਨਿਆਂ ਛੇਤੀ ਮਿਲਦਾ ਰਹੇ। ਇੱਥੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਯਾਦ ਕਰਾਉਣੀ ਚਾਹਾਂਗਾ ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ। 1983 ਦੇ ਕਿਸੇ ਵੀ AIR ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਨੂੰ ਜਾਂ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਕੇਸਿਸ ਨੂੰ ਚੁੱਕ ਕੇ ਵੇਖ ਲਓ, ਮਾਣਯੋਗ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ 1 ਸਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਿਆਂ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਸੀ, 1 ਸਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੇਸ ਦਾ ਫੈਸਲਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਸੀ। ਉਦੋਂ ਜੱਜ ਕਿੰਨੇ ਸੀਗੇ ਅਤੇ ਅੱਜ ਜੱਜ ਕਿੰਨੇ ਨੇ? ਅੱਜ ਜੱਜਾਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ ਵੀ ਮਾਣਯੋਗ ਜੱਜਾਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਹੀ ਵਧਾ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ ਔਰ ਜੇ ਮੈਂ ਭੁੱਲਦਾ ਨਹੀਂ ਤਾਂ 4 ਜੱਜ ਹੋਰ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉੱਥੇ ਜੋੜ ਦਿੱਤੇ ਗਏ ਨੇ ਮਾਣਯੋਗ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਦੀ ਸਟਰੈਂਥ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਔਰ ਫਾਇਦਾ ਕੀ ਹੋਇਆ? ਫਾਇਦਾ ਆਮ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ, ਫਾਇਦਾ ਪੋਲੀਟੀਸ਼ੀਅਨਸ ਨੂੰ ਹੋਇਆ, MLAs ਨੂੰ ਹੋਇਆ, ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਜਰਨਲਿਸਟਾਂ ਨੂੰ ਹੋਇਆ। ਜਿਵੇਂ ਅਰਨਬ ਗੋਸਵਾਮੀ ਜੀ ਦੇ ਕੇਸ ਵਿੱਚ ਮਾਣਯੋਗ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਨੇ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹੀ ਸੀ ਬੇਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਜੱਜ ਨੇ ਉਹ ਬੇਲ ਦੇ ਉੱਤੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਗੌਰ ਫਰਮਾਇਆ ਕਰਨ ਤਾਂ ਕਿ ਹਾਈ ਕੋਰਟ ਅਤੇ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਹੜ ਐਂਟੀਸਪੇਟਰੀ ਬੇਲ ਅਤੇ ਰੈਗੂਲਰ ਬੇਲ ਦਾ ਇਹ ਨਾ ਆਵੇ। ਅਤੇ ਇਸ ਜੱਜਮੈਂਟ ਦੀ ਕਿੰਨੀ ਕਦਰ ਕੀਤੀ ਹੈ ਸਬਾਰਡੀਨੇਟ ਜੁਡੀਸ਼ਰੀ ਨੇ? ਇਹ ਵੀ ਇੱਕ ਆਪਣੇ ਆਪ 'ਤੇ ਸਵਾਲ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਇਹ ਗੱਲ ਦੱਸਣੀ ਚਾਹਾਂਗਾ, ਚੇਤਾਉਣੀ ਚਾਹਾਂਗਾ, ਮਾਣਯੋਗ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਦੇ ਚੀਫ ਜਸਟਿਸ ਆਫ ਇੰਡੀਆ NV ਰਾਮਨਾ ਨੇ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹੀ ਹੈ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਜੋ ਉਹ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਸਨਮੁੱਖ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਕਿਹਾ ਬਈ ਬੋਥ ਦੀ ਲੀਗਲ ਸਿਸਟਮਸ ਇਨ ਇੰਡੀਆ ਐਂਡ ਯੂਨਾਈਟਿਡ ਕਿੰਗਡਮ ਆਰ ਨੋਨ ਫੋਰ ਗਿਵਿੰਗ ਪੈਰਾਮਾਊਂਟ ਇੰਪੋਰਟੈਂਸ ਟੂ ਦੀ ਰੂਲ ਆਫ ਲਾ। ਬੋਥ ਨੇਸ਼ਨਸ ਸ਼ੇਅਰ ਏ ਸਿਮਲਰ ਲੀਗਲ ਕਲਚਰ ਵੇਅਰ ਦੀ ਕੋਰਟਸ ਆਰ ਨੋਨ ਐਂਡ ਰਿਸਪੈਕਟਿਡ ਐਜ਼ ਇੰਡੀਪੈਂਡੈਂਟ ਇੰਸਟੀਟਿਊਸ਼ਨਸ। ਪਰ ਇੱਥੇ ਸਾਡੇ ਮਾਣਯੋਗ ਚੀਫ ਜਸਟਿਸ ਸਾਹਿਬ ਇਸ ਗੱਲ ਤੋਂ ਉੱਕ ਗਏ ਕਿ ਸਾਡੇ ਇੱਕ ਕੇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਾਣਯੋਗ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਨੇ 9.5 ਸਾਲ ਬਾਅਦ ਐਕਿਊਜ਼ ਨੂੰ ਬੇਲ ਦਿੱਤੀ ਹੈ
क्यों? क्योंकि उत्थे 100 विटनेसिस सन, 100 गवाह सन उत्थे। ते ए जेड़ी है गल यूके दे विच नहीं, इसलिए ए विरोधाभास है जो मैं समझदा। और इत्थे मैं ए गल चेता नहीं छावांगा मानयोग चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया एन वी रामन साहब नूं कि सानू तुसी दो चीज़ां दे दिओ, ए सारी पेंडेंसी खत्म हो जाएगी। पहली चीज़ तो यह है जेडे जज लगाने हैं वो मैरिट के आधार पर लगाए जा, उन्हां दी सबॉर्डिनेट जुडिशरी दे विच उन्हां दी एक काबिलियत ते लियाकत दा एक पैमाना तय किया जाए कि उन्होंने जजमेंट्स किवें दियां ते किस तरह दियां दित्तियां। इहदे विच तीन फैक्टर होंदे ने जिहड़े तीनों मिसिंग है, कोई मैरिट नहीं होंदा, कोई उन्होंने अपने तौर पर कुछ नहीं किया होंदा, कट एंड पेस्ट की होंदी है, या समरी प्रोसीजर नाल जिहड़ी बेल एप्लीकेशन है डिसमिस कर देंदे ने। और मानयोग सुप्रीम कोर्ट दियां हदायतां नहीं रखते। इत्थे मैं तुहानूं दो चीज़ां अपनी 40 साल की वकालत दे विच जो देखे तो बड़ा कुछ है, लेकिन वो मैं तुहाडे सामने ते सन्मुख रखण दा एक यतन कर रहा, निमाना जिहा यतन है। पहली चीज़ यह है जदों सबॉर्डिनेट जुडिशरी दे सैशन जज नूं हाई कोर्ट दे विच एलीवेट करना है तां कोई कोटा रोटा सिस्टम नहीं होना चाहिए, उन्हां दी क्वालिटी ऑफ जजमेंट होनी चाहिए है, उन्हां दी जिहड़ी कंपीटेंसी है वह मापी जानी चाहिए है, उन्हां दा मैरिट दा आधार मापिया जाना चाहिए, उन्हां दीयां जिहड़ियां दित्तियां होईयां जजमेंट्स ने उहदी क्वालिटी मापी जानी चाहिए है। इस वेले जे ये देखा जाए साढ़े कोल सबॉर्डिनेट जुडिशरी दे विच PhD डॉक्टर डॉक्टर सो एंड सो डॉक्टर सो एंड सो नाम दे जज हन, लेकिन उन्होंने भी क्वालिटी ऑफ जजमेंट तीन गल्लां तो सखनी है। पहली केड़ी गल, स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनैस, दूजी गल एवोल्यूशन ऑफ थॉट, ते तीजी गल डायमेंशनज ऑफ डिवेलपमेंट। ये तीनों चीज़ां मिसिंग है। इत्थे मैं ये गल चेतानी चाहवांगा जे ये गल हुंदी इन्नी पेंडेंसी नहीं सी होनी, कई केस 10-10 साल तो 20-20 साल तो लटकते पे ने, और उहदे विच ये कहा जाता है जी ये 5 साल पुराना हो गया केस, 10 साल पुराना हो गया, इसलिए इहनूं छेती तो छेती फैसला कर दिओ, जजमेंट यस जस्टिस डिनाइड, ये चीज़ नहीं होनी चाहिए। ये मेरी बेनती है चीफ जस्टिस साहब इस चीज़ पर नज़रसानी फरमा लें दे थोड़ी जी, तो मेरा ख्याल है चल जाता। दूजी चीज़ यही क्राइटीरिया जेड़ा जिन्नी देर तक जज प्रोबेशन ते रहिंदा, 2 साल दे प्रोबेशन पीरियड ते हाई कोर्ट दा जज रहिंदा, उसकी क्वालिटी ऑफ जजिस, एटीट्यूड टुवर्ड्स पब्लिक एंड पब्लिक अप्रोच एंड पब्लिक पॉलिटी, ये देखा जाना जरूरी है। हुण इत्थे मैं तुहानूं एक गल छोटी जी सांझी करनी चाहना अपने विद ड्यू रिस्पैक्ट टू एवरीबडी, जिहड़े भी सज्जन 2 साल दे प्रोबेशन पीरियड विच्चों निकलदे ने, उहनां नूं निकालण लई ते उहनां नूं उस प्रोबेशन पीरियड दे विच्चों पासे करन लई भी मानयोग सुप्रीम कोर्ट कोई जिहड़ी है पॉलिसी जिहड़ी है डेफिनेट पॉलिसी नहीं अडोप्ट करदी। कई जज अच्छा परफॉर्म करके भी 2 साल दा प्रोबेशन पीरियड जिहड़ा है उस दे विच्चों निकल जांदे ने बड़ी चंगी तरह, लेकिन उहनां नूं अगे परमानेंट जज नहीं बनाया जांदा, और जिहड़े उहनां तों लैस मेरिटोरियस हुंदे ने उहनां नूं जज बना दित्ता जांदा। और इत्थे एक पेंडेंसी दा कारण इह वी इक बड़ा वड्डा, इत्थे एक चीज़ होर तुहानूं छोटी जी दसनी चाहवांगा सांझी करनी चाहवांगा मानयोग चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया दे ध्यान विच लियानी चाहवांगा, और इह मेरा ड्यूटी टुवर्ड्स कॉन्स्टिट्यूशन है कि जिहड़ी भी संस्था कॉन्स्टिट्यूशन नूं डिस्ट्रॉय करन दा यतन करदी है उहदे उत्ते मानयोग सुप्रीम कोर्ट ने हुणे हुणे जजमेंट दित्ती है जिहदे विच उहनां ने साफ ते स्पष्ट किया साउदर्न आंध्र प्रदेश की जजमेंट है उहदे विच वर्सिस हिंदूजा, उहदे विच उहनां ने पैरा नंबर 100 दे विच एक गल बड़ी साफ ते स्पष्ट कही है जिहड़ियां पब्लिक अथॉरिटीज़ किसी तरह भी धक्का कर दियां लोगों के नाल उन्हां दे उत्ते
कार्रवाई होंदी है होनी चाहिए है और ये एक है लेकिन मानयोग सुप्रीम कोर्ट दिया जजमेंट्स आई हैं कोई ये गौर नहीं फरमाता क्यों नहीं फरमाता एक तुहानू छोटी जी गल दस दिना इंद्र मोहन गोस्वामी का केस 2007 दे विच सुप्रीम कोर्ट दे विच आया और उहदे विच उन्होंने ये फैसला दिता मानयोग सुप्रीम कोर्ट ने कि नॉन अवेलेबल वारंट्स JMIC नूं उदों ही कढ़ने चाहिए हैं जदों ऑर्डिनरी कोर्स ऑफ समन्स या अवेलेबल वारंट्स का जिहड़ा एग्जास्ट हो जाए प्रोसीजर तां ही कढ़ने चाहिए हैं लेकिन इस जजमेंट नूं चिक्के टंगिया जांदा इत्थे मैं तुहाडे नाल एक गल सांझी करनी चाहवांगा कि एक केस दे विच नॉन अवेलेबल वारंट हो गए तो एंटीसपेटरी बेल दो हालातों में ही लगती है दो हालातों के या पुलिस के हथों अरैसट का खदशा हो नॉन अवेलेबल वारंट कोर्ट ने कर दिते हो इस उत्ते लेकिन साढ़े मानयोग हाईकोर्ट के जज इस चीज़ के डिफरेंस नू मानयोग सुप्रीम कोर्ट के आर्डर इंद्र मोहन गोस्वामी नू तिलांजलि दे के वो अपना ही हिसाब चला देंगे ने किमें चला देंगे ने इनू पुछण वाला कोई नहीं डिपेंडेंसी ना होगी तो होर की होगा जे अर्नब गोस्वामी दे केस विच सुप्रीम कोर्ट नू ये कहना पिया कि बेल एप्लीकेशनस ते एंटीसपेटरी बेल एप्लीकेशनस दा हड़ आया होया कोर्टां दे विच हायर कोर्ट दे विच हाई कोर्ट ते सुप्रीम कोर्ट दे विच इशारा मानयोग सुप्रीम कोर्ट ने किया तो यह भी एक पेंडेंसी नूं बढ़ावा दिंदा जे ये पेंडेंसी नूं बढ़ावा है तो फिर तुसीं इहदे उत्ते की कहोगे फिर पेंडेंसी की करेगी फिर कंपीटेंसी ऑफ कोर्ट के उत्ते सवालिया निशान लग जाता और कई तरह के विचार ते क्रिटिसिजम शुरू हो जाते हैं और जिहदे उत्तों बचिया नहीं जा सकता क्योंकि ये जिहड़ा खिलवाड़ है ये किवें ते किस तरह का होंदा इस वेले मैं तुहानू एक छोटी जी गल दसन लग्या एक अच्छे वकील साहब सन मेरे मित्र उन्होंने ये गल कही मैं उन्होंने कहा भी तुसी वकील सी अच्छी वकालत सी ते तुसी जज बने हो चंगा होया जज बन गए हो एक अच्छा वकील जज बन जे ते सारा कुछ हो जांदा ये तो बेसिक रीजन की सी ते उन्होंने बड़े साफ ते स्पष्ट शब्दों के विच कहा फाइनैंशियल सिक्योरिटी रिटायरमेंट तो बाद मैं पेंशन मिलेगी कोई कमीशन मिलेगा कोई आर्बिट्रेशन मिल जाएगी तो मैं चार पैसे कमा लाँगा जिमें हमें पिछे जहा अरजीत प्रसाद साहब मानयोग फॉर्मर जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट का जोड़ा एक बड़ा सोशल मीडिया के उत्ते आ रहा कि उन्होंने 1 करोड़ तो उत्ते जी फीस ली सी आर्बिट्रेशन के आफ्टर रिटायरमेंट पेंशन तो बाद उन्होंने आर्बिट्रेटर मुकर्र किया जाता और जोड़े रिटायर्ड जजिज होंगे ने उन्होंने आर्बिट्रेशन फीस जी लखा इंच करोड़ों जाती है ये चीज़ जी एक इनसेंटिव है जिस वजह करके समय की सरकार तो झाक रखने वाले लोग सज्जन मित्र जोड़े भी ने विद ड्यू रिस्पैक्ट टू दैम वो कमिश्नर दियाँ झाकों रखते हैं तो आम लोगों खिलवाड़ कर जाते हैं तो पेंडेंसी जी है वह बढ़ जाती है एक केस साड़ी पंजाब एंड हरियाणा हाईकोर्ट के होया RSA रैगुलर सैकेंड अपील फाइल होने तो 10 दिनों के फैसला भी फाइनल हो गया जबकि इतने RSA जी है रैगुलर सैकेंड अपील जी है या होर वनगियां जड़िया ने केसा दियाँ वो पिछले काफ़ी अरसे तो लटक रही और मैं ये देखिए कई केस तो पिछले 25-25 साल तो रैगुलर लिस्ट पर ने साडे कई मानयोग जज ऐसे ने जेडे के कच्ची पेशी जेडी है वो आफ्टर लंच तक नहीं मुका सकते लेकिन रेगुलर केस नूं कदों हथ लाणगे एक गल याद आउंदी है एक जज साहब नाल विचार होई उन्होंने ये कहा बई एपलेंट काउंसल भी मर गया रिस्पोंडेंट काउंसल भी मर गया एपलेंट का भी कोई पता नहीं रिस्पोंडेंट का भी कोई पता नहीं जिंदे ने जागते ने या विदेश चले गए ने या विदेश चले गए ने तो हुण आपां की करिए किवें करिए मैं उन्होंने ये कहा
मैं क्या जी ये चीज़ जेड़ी है जे पेंडेंसी होएगी केसां दे विच ते फिर किन्ने कु लोग विचार करनगे, लोग या आपस विच कट मरनगे लड़ जाणगे या वो देश छड़ के चल जाणगे, केस ही छड़ के चल जाणगे, ते कौन आएगा। तुहाडी ये पेंडेंसी वधन का एक कारण यह भी है। मैं ये कोई नवीं गल्लां नहीं कर रहा, ये साडे मानयोग चीफ जस्टिस एन वी रामनन साहब नूं ये भली भांत ये चीज़ पता है, क्योंकि वो वकील दे तौर पर आंध्र प्रदेश हाई कोर्ट दे विच स्थापित सन और उन्होंने ये जिहड़ी है कीती है, उन्होंने वकालत और वकालत करके उन्होंने ये भी देखिया होना पंपिया होना और जिहड़ियां ये चीज़ां ने उन्होंने जरूर देखिया होंगे। इतने एक चीज़ के उत्ते उन्होंने होर ऊख कर दिती कि साडा इंडियन सिस्टम जिहड़ा एट पार नहीं है, इस वेले भी यूके दे बराबर एट पार नहीं है। जे ये एट पार हुंदा ते मेरा ख्याल है कि साडी पेंडेंसी इन्नी नहीं सी होनी। मैनू अज भी याद है चीफ जस्टिस बीबा सीगी मद्रास हाई कोर्ट दी, उन्हों ट्रांसफर कर दिता मानयोग सुप्रीम कोर्ट ने सिक्किम दे विच या मेघालिया दे विच, ते उन्होंने जदों कर दिता ते एडी वड्डी हाई कोर्ट नूं उन्होंने संचालित किया ते उत्थे कर दिता जिथे चार या पांच जाई सी गए, ते उन्होंने कहा जी मैनू तुसीं घट्टो घट जे मेरी कोई डाउटफुल है या कंपीटेंसी किसी तरह भी है ते उहदे मुताबिक तुसीं कर लो या जो भी उन्हां दी गल हुई होएगी, लेकिन उन्होंने अल्टीमेटली अस्तीफा देना पाया। जेड़े भी अडिशनल जज जिन्हों एक्सटेंशन नहीं मिलती उसका कारण मानयोग सुप्रीम कोर्ट ने नहीं दसिया, ये भी काम जेड़ा है यूके दे विच नहीं होंदा। ये मैं इसलिए ये गल कह रहा एक हैवी हार्ट नाल कह रहा, कॉन्स्टिट्यूशन का हिस्सा होंदे कह रहा, भारत देश का हिस्सा होंदे कह रहा, जुडिशियल सिस्टम का हिस्सा होंदे कह रहा, भी ये उत्ते लीगल लिमिनरीज ऑफ द कंट्री उन्हां दे विचार ले जाण और उन्हां नूं इस चीज़ नूं देखण दा सोचण दा समझण दा पालन दा कर दिता जाए काम। ये सिर्फ पेंडेंसी जिहड़ी है इनक्रीज हो रही है ते किहदी वजह करके हो रही है, इहदी अकाउंटेबिलिटी जिहड़ी है उहदी किहदी है, इहदे उत्ते भी देखिया जाए। जे परमानेंट जज किथे अडिशनल हाई कोर्ट दे जज नूं नहीं बनाया जाता ਤਾਂ ਉਹ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਬਣਾਇਆ ਜਾਂਦਾ, ਉਹ ਕਿਉਂ ਮੀਟਿੰਗ ਵਿੱਚ ਰੱਖਿਆ ਜਾਂਦਾ? ਇੱਕ ਉਹਦੀ ਵਕਾਲਤ ਰੋਲ ਦਿੱਤੀ, ਦੂਜਾ ਉਹਨੂੰ ਨਾ ਮਿਲਾ ਖੁਦਾ ਨਾ ਮਿਲਾ ਵਸਾਲੇ ਸਨਾਮਨਾ ਇੱਧਰ ਕੇ ਰਹੇ ਨਾ ਉੱਧਰ ਕੇ। ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਮਾਨਯੋਗ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਨੇ ਵੀ ਕੋਈ ਜਿਹੜਾ ਚੀਫ ਜਸਟਿਸ ਆਫ ਇੰਡੀਆ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਜ਼ਿਕਰ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਸਿਰਫ ਦੋ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦਾ ਹੀ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ, ਪੈਂਡੈਂਸੀ ਜੱਜਾਂ ਦੀ ਘਾਟ ਹੈ। ਮੈਂ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਜਸਟਿਸ ਕ੍ਰਿਸ਼ਨਾ ਅਈਅਰ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਸਾਂ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਗੱਲ ਕਹੀ ਸੀ, ਮੈਨੂੰ ਅੱਜ ਵੀ ਯਾਦ ਹੈ ਦਿਮਾਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਾਰ ਬਾਰ ਇਹ ਚੀਜ਼, ਮੈਂ ਅਰਲੀ ਡੇਜ਼ ਆਫ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਵਿੱਚ ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦਿਨਾਂ 1983 ਦੀ ਗੱਲ ਦੱਸਦਾ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਗੱਲ ਕਹੀ ਸੀ, ਇਨਸਟੈਡ ਆਫ ਰਿਕਰੂਟਿੰਗ 10 ਰਿਕਰੂਟ ਓਨਲੀ 1 ਵਾਈਸ। ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਗੱਲ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਸੀ ਲੱਗੀ, ਕਿਉਂ? ਕਿਉਂਕਿ ਨਵੀਂ ਵਕਾਲੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਸੀ, ਨਵੇਂ ਸਿਸਟਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਰਿਹਾ ਸਾਂ, ਨਵੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਸੁਣਨੀਆਂ ਸਨ ਦੇਖਣੀਆਂ ਸਨ, ਲੇਕਿਨ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਵਿਚਾਰਵਾਨਾਂ ਦੇ ਵਿਚਾਰ ਜਸਟਿਸ ਕ੍ਰਿਸ਼ਨਾ ਅਈਅਰ ਦੀਆਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਜੱਜਮੈਂਟਸ ਅੱਜ ਜੇ ਫਾਲੋ ਕਰ ਲਈਆਂ ਜਾਣ ਤਾਂ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਹੈ ਕਿ ਪੈਂਡੈਂਸੀ ਆਫ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਜੱਜ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਕੇਸਿਸ ਉਹ ਜੱਜਾਂ ਕਰਕੇ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਉਹ ਸਿਸਟਮ ਨੂੰ ਇੱਕ ਸਾਫ ਅਤੇ ਸਵੱਛਤਾ ਦੇਣ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਕਰਕੇ, ਚੰਗੇ ਜੱਜ ਦੇਣ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਕਰਕੇ ਨਿਕਲ ਜਾਏਗੀ। ਇਸ ਵੇਲੇ ਕਈ ਜਿਹੜੇ ਕੇਸ ਐਸੇ ਨੇ ਉਹ ਆਪਣੇ ਆਪ ਵਿੱਚ ਮਰ ਚੁੱਕੇ ਨੇ, ਦੇ ਡਾਈਟਸ ਓਨ ਡੈਥ ਬਟ ਪੈਂਡੈਂਸੀ ਇਜ਼ ਸਟੈਂਡਿੰਗ। ਕਿਉਂ? ਇਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਵਿਚਾਰ ਕਰਨ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ। ਚੀਫ ਜਸਟਿਸ ਆਫ ਇੰਡੀਆ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਮੇਰੀ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਕਿ ਸਾਰੇ ਮਾਨਯੋਗ ਚੀਫ ਜਸਟਿਸ ਆਫ ਹਾਈ ਕੋਰਟ ਅਤੇ ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਲੀਗਲ ਲਿਮਨਰੀਜ਼ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਲੋਬੀਵਾਦ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਆ ਜਾਣ ਅਤੇ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਹਿੱਤ ਵਿੱਚ ਕੌਂਸਟੀਟਿਊਸ਼ਨ ਦੇ ਹਿੱਤ ਵਿੱਚ ਖਲੋ ਜਾਣ। ਮੇਰੀ ਇੰਨੀ ਕੋਈ ਬੇਨਤੀ ਹੈ, ਇਹ ਜੇ ਪ੍ਰਵਾਨ ਹੋ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਦੇਸ਼ ਦੀ ਬੜੀ ਵੱਡੀ ਸਮੱਸਿਆ ਦਾ ਸਮਾਧਾਨ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਔਰ ਗੱਲਾਂ ਇੰਨੀਆਂ, ਕੋਈ ਐਡਵੋਕੇਟ ਜਗਮੋਹਨ ਸਿੰਘ ਭੱਟੀ ਯੂਟਿਊਬ ਚੈਨਲ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ
देश हित वास्ते, मानयोग सुप्रीम कोर्ट वास्ते, मानयोग हाई कोर्टां वास्ते, गौरमेंट वास्ते ये बेनती लैके आया कि इस चीज़ नूं थोड़ा जिहा विचार लिया जाए। तो मेरी ये जिहड़ी विचार है, जे थोड़ा जिहा भी इहदे च कोई गल आ जाए चंगी देश दे हित विच, लोकां दे हित विच, तां बहुत वड्डी गल है। तुसीं देखो रात नूं भी सुप्रीम कोर्ट जागदी है, खुल जांदी है, लेकिन खुलती कदों है, जागदी कदों है, तुहानूं भी पता है ते मैनूं भी पता है। ते आम लोगां दे केस जिहड़े ने दो दो महीने लिस्टिंग नहीं हुंदी उहनां दी, भावें हाई कोर्ट है ते भावें कुछ है। अरजेंसी, अरजेंसी मीनस विद इन नो टाइम। और साढ़े जेड़े पंजाब एंड हरियाणा हाई कोर्ट का सिस्टम है, उहदे विच तुसीं अज फाइल करो, घट्टो घट्ट 8 to 10 days जिहड़े हैं उस नूं लिस्टिंग होण विच मानयोग जज कोल जाण वास्ते पटीशन नूं तुहाडी नूं लग जांदे ने। जदके जदों मैं वकाले शुरू कीती सी, अगले दिन जिहड़ी है पटीशन लगी हुंदी सी, मैनुअल सिस्टम सी, हुण कंप्यूटराइज सिस्टम ने पेंडेंसी वधाई जां मैनुअल सिस्टम ने घटाई। मैनुअल सिस्टम दे दिनां विच एक केस का, एक अपील का फैसला वध तो वध एक या 1.5 साल दे विच हो जांदा सी, भावें हाईकोर्ट सी भावें सुप्रीम कोर्ट सी। अज ये क्यों नहीं, ये विचार थोड़े सामने मैं रख दिता है। गल्लां इन्नियां कोई, इस वीडियो नूं वध तो वध शेयर कर देना, देश हित वास्ते शेयर कर देना, लीगल सिस्टम वास्ते शेयर कर देना। ना कहूँ से दोस्ती, ना कहूँ से बैर, मैं मंगा अपने देश की खैर। गल्लां इन्नियां कोई, सत श्री अकाल।